महिलाएं ये वीडियो जरूर देखें। अगर आटा हाथ में लगाए और आप भोजन करती हैं तो धीरे धीरे आपके घर में कंगाली आती चली जाएगी। पहले हाथों को अच्छे से धोइए, तब भोजन करिए। पोछा लगाते समय नित्य घर के पोछे के पानी में सेंधा नमक डालिए। ऐसा करने से 24 घंटे तक कोई भी नेगेटिव एनर्जी आपके घर में नहीं आ सकती। रोटी बनाने से पहले तवे पर थोड़ा सा नमक छिड़क लीजिए, इससे घर में क्लेश में आपको शांति मिलेगी। नमक हमेशा शीशे के बर्तन में ही रखिए और उसमें 2 लौंग डाल दीजिए। इससे धीरे धीरे आपके घर में बरकत होने लगेगी, उन्नति होने लगेगी। सूर्यास्त के समय कभी भी घर के दरवाजे पर खड़ा होना, दहलीज पर बैठना, ये बहुत ही बड़ा दोष माना गया है।